Welcome to all. Today's topic is sterilization. First of all, we need to understand what is sterilization. Sterilization is defined as that process by which an object or a material is made free from microorganism either by spore or vegetative form. Basically, sterilization is used to sterilize culture media and the reagents which are used in microbiology lab. Second, it is used to sterilize the instrument that are used in the surgical and diagnostic procedure. The next term is disinfection. Disinfection is found to be a different from that of sterilization. Disinfection ko hum day to day life mein kehte hain ki ye layman term hai. Yani ki ye different hai sterilization se. Disinfection ka matlab hota hai either killing of the pathogens or second one is the reduction in the number of the microorganisms which cause infection. For example, hum apne ghar mein डेली डस्टिंग करते हैं तो दैट इज एन एग्जाम्पल ऑफ डिसइंफेक्शन. स्वीपिंग वर्क होता है क्लिनिक्स में, हॉस्पिटल में, घर में, दैट इज एन एग्जाम्पल ऑफ डिसइंफेक्शन. नाउ द नेक्स्ट पार्ट इज द मेथड्स ऑफ स्टरलाइजेशन. बेसिकली देयर आर टू मेथड्स ऑफ स्टरलाइजेशन. द फर्स्ट वन इज द केमिकल मेथड, सेकेंड वन इज द फिजिकल मेथड. So first of all, we are going to discuss about the chemical method. This classification of method of sterilization is very important. A question may definitely come or an examiner may ask this question in your viva. So first chemical method is gases. Basically formaldehyde gas has been used. ETO gas here, that is ethylene oxide gas, has been used for sterilization. Second method is dye. Aniline and acridine dyes are used in skin and wound antiseptics as a sterilizing agent. The third method is the oxidizing agent. For example, hydrogen peroxide. Next method is the surface active agent. Basically, quaternary compounds are used. Quaternary ammonium compounds has been used in surface active agent. The next method is the salt. Salt of copper, silver, mercury are most commonly used as in disinfection. The next method is phenol. Phenol mein basically aapne agar ghar mein dekha hoga Lysol hota hai, to basically it contains Crisol. As Lysol is the combination of a Crisol in a soap. The second category which come under as an example of phenol is chlorhexidine, which come under Savlon solution. Next one is the halogen. Chlorine and iodine has been used for sterilization. Next is alcohol. Ethyl alcohol and isopropyl alcohol are most commonly used for the sterilization purpose. Last is aldehydes. Glutaraldehyde and formaldehyde has been used for sterilization procedure. This is all about the chemical method of sterilization. The next category is the physical methods. Physical methods include the first one is the radiation. For example, it has two categories, ionizing radiation and non-ionizing radiation. Ionizing radiation mein aata hai cosmic rays and non-ionizing radiation mein aata hai UV rays and infrared. Next one is the next method of physical method of sterilization is ozone. Ozone mein basically aajkal hamare paas ozone based sterilizers aate hain jo hum clinic mein hospitals mein use kar sakte hain. Third method of physical method of sterilization is sunlight. It is the natural sterilizer. आज ये जो भी सिचुएशन हुई है पेंडेमिक सिचुएशन, उसके बाद जो भी हम ऑनलाइन चीजें मंगा रहे हैं, लोग सोसाइटीज में अपने घर में डायरेक्टली उनको नहीं रखते, दो तीन घंटे के लिए वो मेन गेट पे पहले धूप में रहता है, फिर आपकी बालकनी में भी उन्हें दो तीन घंटे धूप में रखते हैं ताकि वो प्रॉपरली स्टरलाइज हो जाए एंड देन आप उसे ओपन करके यूज कर सके. सो दिस इज द बेस्ट मेथड एंड अ नेचुरल मेथड ऑफ स्टरलाइजेशन. नेक्स्ट फिजिकल मेथड इज फिल्ट्रेशन.
वो चीजें जो ज्यादा हीट से नहीं बियर अप कर सकती वो हम यूज करते हैं फिल्ट्रेशन मेथड में. नेक्स्ट इज हीट. हीट जो फिजिकल मेथड है इसमें टू टाइप्स की हीट यूज होती है एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. द फर्स्ट वन इज द मॉइस्ट हीट एंड द सेकेंड वन इज द ड्राई हीट. मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज द प्रिंसिपल बिहाइंड देम, मॉइस्ट हीट एंड ड्राई हीट. ड्राई हीट की अगर हम बात करें तो इसमें डीनेचुरेशन होता है बैक्टीरियल प्रोटीन्स का, ऑक्सीडेटिव डैमेज होता है उनकी मेम्ब्रेन का और रिजल्ट करता है इंक्रीज लेवल ऑफ इलेक्ट्रोलाइट. दिस इज द होल प्रिंसिपल ऑफ ड्राई हीट. अगर हम मॉइस्ट हीट की बात करें तो मॉइस्ट हीट में बेसिकली होता है डीनेचुरेशन एंड कोएगुलेशन ऑफ बैक्टीरियल प्रोटीन्स. इसके थ्रू माइक्रो ऑर्गेनिज्म किल हो जाते हैं बाय द प्रोसेस कॉल्ड मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन. नेक्स्ट इज नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी हीट, ड्राई हीट एंड मॉइस्ट हीट इन डिटेल. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड सम पार्ट ऑफ इट विल डेफिनेटली कम इन योर एग्जाम एज अ क्वेश्चन. सो द फर्स्ट वन इज द ड्राई हीट स्टरलाइजेशन. इसके बेसिकली चार पार्ट होते हैं. पहला पार्ट है फ्लेमिंग. एज अ नेम सजेस्ट, आप कोई भी मटेरियल को स्टरलाइज करना चाहते हो तो आप उसकी फ्लेम के थ्रू पास कर दीजिए. फॉर एग्जाम्पल कल्चर मीडिया हो गया, कल्चर ट्यूब्स हो गई, ग्लास स्लाइड्स हो गई, स्कैपल्स हो गए, ये सब फ्लेमिंग प्रोसीजर्स के थ्रू होता है. सेकेंड मेथड आता है इनसिनरेशन. बेसिकली इसमें वेस्ट जो है दैट इज कन्वर्टेड इनटू एशेस बाय द प्रोसेस ऑफ बर्निंग. और ये मेथड यूज होता है फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ बायोलॉजिकल वेस्ट. जितना भी बायोमेडिकल वेस्ट है उन सब का ट्रीटमेंट, एनिमल कारकासेस है वो सब का ट्रीटमेंट, उन सब का स्टरलाइजेशन इसी मेथड के थ्रू होता है. थर्ड अगर हम बात करें तो थर्ड है रेड हीट. अगेन एज अ नेम सजेस्ट, रेड हीट यानी कि जो मटेरियल आपको स्टरलाइज करना है आप उसको फ्लेम के ऊपर रखेंगे और तब तक रहेगा जब तक वो रेड हॉट ना हो जाए. फॉर एग्जाम्पल निडल्स हो गई, इनोकुलेटिंग वायर्स हो गए, लूप्स हो गए, टिप्स ऑफ फॉर्सेप हो गए, ये सब. नाउ द नेक्स्ट मेथड ऑफ ड्राई हीट स्टरलाइजेशन इज एंड द लास्ट मेथड इज हॉट एयर ओवन. बेसिकली अ क्वेश्चन में डेफिनेटली कम आइदर एज अ शॉर्ट नोट ऑन हॉट एयर ओवन और ऑन अ ड्राई हीट स्टरलाइजेशन. सो हॉट एयर ओवन की अगर हम बात करें एज अ नेम सजेस्ट ये एक ओवन की तरह होता है जिसमें हॉट एयर सर्कुलेट करती है, इलेक्ट्रिकली हीटेड होता है इसमें और इसमें एक थर्मोस्टेट होता है जिसका काम होता है कि वो टेम्परेचर देखे कि जो टेम्परेचर आप सेट कर रहे हैं पर्टिकुलरली उसी टेम्परेचर पे वो हीट अप करेगा चैम्बर के अंदर. मोस्ट वाइडली यूज मेथड है ये स्टरलाइजेशन का. इसके टेम्परेचर सेटिंग की बात करें तो 160 डिग्री सेल्सियस इसका फिक्स टेम्परेचर है फॉर 2 आवर्स. बेसिकली ये स्टरलाइज करता है सिरिंजेस को, पिपेट्स को, टेस्ट ट्यूब्स को, जो केमिकल यूज होते हैं हमारे लैब्स में उन सबको और जो सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स हमारे सर्जरी के दौरान यूज होते हैं उन सबको स्टरलाइज करने में ये हॉट एयर ओवन मेथड यूज होता है. लेकिन अब हमने ये तो देख लिया कि ये यूजेस कहाँ कहाँ आते हैं और ये कैसे यूज होता है. इसमें कुछ चीजों का ध्यान आपको डेफिनेटली रखना है. पहला, आपको इसे ओवरलोडेड कभी भी नहीं करना है. जैसे आप फ्रिज में ओवरलोड नहीं करते हैं ऐसे इसे भी ध्यान रखेंगे कि इसमें इंस्ट्रूमेंट्स ओवरलोड नहीं रखने. प्रॉपरली अरेंज करके आप इंस्ट्रूमेंट्स को प्लेस करें ट्रे में. सेकेंड, ग्लास फिटेड जितने भी आइटम्स हैं उनमें कॉटन प्लग्स डालें. तीसरा, कभी भी रबर मटेरियल इसके अंदर ना डालें क्योंकि रबर की टेंडेंसी होती है कि वो हाई टेम्परेचर पे मेल्ट कर सकती है. कोई भी इंफ्लामेटरी सब्सटेंस है वो इसके अंदर आप ना डालें. और जब कूलिंग मतलब स्टरलाइजेशन हो जाए दैट मीन्स अगर मैंने 2 आवर्स के लिए हॉट एयर ओवन रखा है और उसने 2 आवर्स कंप्लीट कर लिए अपने स्टरलाइजेशन के तो आपने फ्रिज की तरह इसे तुरंत ओपन नहीं करना है. लेट इट कूल डाउन, इसको कूल डाउन होने के लिए रखना है. अब क्यों कूल डाउन मैंने कहा? कूल डाउन इसलिए कहा क्योंकि अगर मैं सडनली ओपन करूंगी तो टेम्परेचर वेरिएशन आएगा. चैम्बर के अंदर 160 डिग्री सेल्सियस है और रूम टेम्परेचर 30, 40, 45, 50 मैक्सिमम कितना होगा 45 to 47.
ये जो टेम्परेचर वेरिएशन है, इससे जो अंदर की ग्लास मटेरियल है उनके बर्स्ट होने के चांसेस सबसे ज्यादा है। इसलिए हमें ध्यान रखना चाहिए कि हमें कभी भी हॉट एयर ओवन की स्टरलाइजेशन की बंद करके उसे आराम से कूल डाउन होने देना चाहिए। नेक्स्ट इज द आइडल पिक्चर ऑफ हॉट एयर ओवन। इसमें आप देख सकते हैं कि लाइटिंग है एक रेड कलर की, एक ग्रीन कलर की, जो एक्ट करता है एज एन इंडिकेटर। साथ में इसमें थर्मोस्टेट लगा है जो प्रेशर मेजर करता है, टेम्परेचर मेजर करता है कि चेंबर के अंदर कितना चल रहा है। अब मैंने इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट था, इसके यूजेस भी कर लिए, इसकी फंक्शनिंग भी पढ़ ली, इसके पार्ट्स भी कर लिए, मेथड भी पता चल गया कि ये ड्राई हीट स्टरलाइजेशन के प्रिंसिपल पे काम करता है। लेकिन चैम्बर के अंदर स्टरलाइजेशन प्रॉपर हुई है या नहीं, ये भी तो पता लगाना जरूरी है। दैट मीन्स द लास्ट पार्ट जो हॉट एयर ओवन में इम्पॉर्टेंट है लिखने के लिए, दैट इज स्टरलाइजेशन कंट्रोल। स्पोर्स होते हैं क्लॉस्ट्रीडियम टेटिनाई के, वो यूज किए जाते हैं, उसे रखा जाता है हॉट एयर ओवन में, और अगर वो स्पोर्स कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाए, दैट मीन्स आपकी स्टरलाइजेशन परफेक्ट हुई है। सेकेंड, थर्मोकपल्स यूज होते हैं जो टेम्परेचर रेगुलेशन को कैरी ऑन करके देखते हैं, और वो हमें इंडिकेट भी करते हैं कि अंदर क्या टेम्परेचर चल रहा है और कितने टाइम के लिए मेंटेन हो रहा है। थर्ड, इसमें जो स्टरलाइजेशन कंट्रोल होता है, दैट इज द ब्राउन ट्यूब विद ग्रीन स्पॉट यूज किया जाता है। इसमें क्या होता है, ग्रीन स्पॉट जब अगर प्रॉपर स्टरलाइजेशन होगी तो ये ब्राउन ट्यूब विद ग्रीन स्पॉट से ग्रीन कलर निकलता है, जो कि एक इंडिकेटर है कि आपकी स्टरलाइजेशन परफेक्ट हुई है। तो दिस इज ऑल अबाउट द ड्राई हीट स्टरलाइजेशन। अब लास्ट पार्ट आता है मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन, यानी कि हम हीटिंग इफेक्ट भी देंगे लेकिन थोड़ी सी मॉइस्ट के साथ। दैट मींस इसके अंदर कुछ वाटर वेपर्स भी होंगे, इसके एयर में सर्कुलेट करेंगे और उसके थ्रू हम इंस्ट्रूमेंट को स्टरलाइज करेंगे। बेसिकली मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में प्रिंसिपल हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि ये डीनेचुरेशन एंड कोएगुलेशन ऑफ बैक्टीरिया पे बेस करके उन्हें किल करता है, और इसके थ्री पैरामीटर्स हैं टेम्परेचर पे बेस्ड। पहला, टेम्परेचर बिलो 100 डिग्री सेल्सियस। सेकेंड, टेम्परेचर एट 100 डिग्री सेल्सियस। एंड थर्ड, टेम्परेचर अबव 100 डिग्री सेल्सियस। सो वी आर गोइंग टू डिस्कस दिस क्लासिफिकेशन। पहला आता है टेम्परेचर बिलो 100 डिग्री सेल्सियस, उसमें आते हैं फर्स्ट पेस्चराइजेशन ऑफ मिल्क, सेकेंड इंस्पीसेशन। इंस्पीसेशन एक वो मेथड है जिसमें लोफर्स सीरम यूज किया जाता है, उसे एट अ टेम्परेचर ऑफ 80-85 डिग्री सेल्सियस के लिए हाफ एन आवर या 1 आवर के लिए डेली हीट किया जाता है फॉर द 3 कॉन्जिक्यूटिव डेज। तो ये मेथड यूज होता है हमारा मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में। तीसरा मेथड आता है वैक्सीन बाथ। वैक्सीन बाथ में बेसिकली एक स्पेशल वैक्सीन बाथ बनाया जाता है, स्मॉल टब टाइप आप रिजेम्बल कर सकते हो, एक इमेज बना के आप याद कर सकते हो। उसमें टेम्परेचर रखा जाता है 60 डिग्री सेल्सियस, उसमें भी हीट किया जाता है हाफ एन आवर या 1 आवर के लिए। बॉडी फ्लूइड्स के जब इसमें टेस्टिंग होती है, अगर मुझे उनको करना है, तो इसका टेम्परेचर थोड़ा अलग होता है, उसका होता है 56 डिग्री सेल्सियस। लास्ट मेथड जो आता है टेम्परेचर अंडर 100 डिग्री सेल्सियस में, दैट इज LTSF, दैट इज लो टेम्परेचर स्टीम फॉर्मल्डिहाइड। LTSF को याद करने का एक और निमोनिक है, lower the time of study result in fail. I'm not demotivating you, but it's a mnemonic. LTSF, जितना time आप पढ़ाई को कम देंगे result होगा fail. तो ये एक mnemonic था इसे याद करने का। इसमें कुछ नहीं, steam के through formaldehyde के vapors जो होते हैं उससे material को sterilize कर किया जाता है, instruments को, जो भी material हमारे पास है, objects हैं, उन सबको sterilize किया जाता है। सेकेंड इसमें कैटेगरी आती है टेम्परेचर एट 100 डिग्री सेल्सियस। फर्स्ट इसमें आता है बॉइलिंग, हम हमेशा से बचपन से पढ़ते आ रहे हैं बॉइलिंग 100 डिग्री सेल्सियस पे होती है, 10 से 30 मिनट तक रखिए तो मटेरियल स्टरलाइज हो जाता है। सेकेंड इसमें आता है टिंडलाइजेशन। टिंडलाइजेशन में 20 मिनट्स के लिए स्टीम को 100 डिग्री सेल्सियस पे रखा जाता है और मटीरियल को स्टराइल करते हैं हम 3 सक्सेसिव डेज के लिए, अगेन हाफ एन आवर
या 1 hour लेके, लेकिन यहाँ पे दो चीजों का ध्यान रखना. वन इज द टाइम, दैट इज द 20 degree Celsius 20 मिनट्स के लिए, और सेकेंड स्टीम एट 100 degree Celsius जो रहती है वो चीज रहती है. थर्ड आता है स्टीम स्टरलाइजर एट 100 degree Celsius. बेसिकली इसे कोच स्टरलाइजर भी कहा जाता है और अर्नल्ड स्टरलाइजर भी कहा जाता है. लास्ट आता है टेम्परेचर अबव 100 degree Celsius. इसमें बेसिकली आता है आपका ऑटोक्लेव. डेफिनेटली आप क्वेश्चन में कम ऑन ऑटोक्लेव. इसमें बेसिकली क्या होता है, प्रिंसिपल बहुत इंपॉर्टेंट है. 5 marks का क्वेश्चन आपका ऑटोक्लेव पे आ सकता है, तो आपको इसे अच्छे से पढ़ना है. पहला आता है प्रिंसिपल ऑफ ऑटोक्लेव. इसका प्रिंसिपल बहुत ही इजी है. अगर कोई भी स्टीम कोई कूलर या कोल्डर सरफेस पे कॉन्टेक्ट में आएगी, तो स्टीम जो है गैसेस फॉर्म में है वो कन्वर्ट हो जाएगी लिक्विड फॉर्म में, क्योंकि उसे कूलर सरफेस मिला. यानी कि हमने 9th class में, अगर आपको याद हो, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, इवेपोरेशन, ये सब डेफिनेशंस पढ़ी थी. सेम कंसेप्ट यहाँ पे है कि जब स्टीम किसी कूलर सरफेस पे या कि कोई कोल्ड सरफेस पे टकराती है तो वो कंडेंस होती है, कन्वर्ट होती है लिक्विड में, और एक लेटेंट हीट प्रोड्यूस होती है. इसमें कुछ चीजों का ध्यान रखना होता है. पहला की पॉइंट, सैचुरेटेड स्टीम यूज की जाती है जिससे माइक्रो ऑर्गेनिज्म मोर पावरफुली किल होंगे एज कंपेयर टू अदर. व्हाट इज सैचुरेटेड स्टीम? सैचुरेटेड स्टीम का मतलब होता है स्टीम एक पर्टिकुलर पॉइंट तक बॉइल की गई 100 degree Celsius पे, उसका सैचुरेशन भी आ गया, फिर भी हमने उसे कॉन्टिन्यूस रखा बॉइलिंग के लिए, तो उसे कहते हैं सैचुरेटेड स्टीम. वो यूज होती है इसमें. उसके अलावा बैक्टीरिया की अगर हम बात करें तो बैक्टीरियल प्रोटीन बहुत रैपिडली इसमें कोएगुलेट्स करते हैं और इजीली पेनिट्रेट करते हैं मटेरियल्स में, तो ये एक तरीके का काफी बेनिफिशियल मेथड है. और इस मेथड को, इस कंसेप्ट को कहा जाता है कि ये एक तरीके का मॉडिफाइड प्रेशर कुकर मेथड है. आप जब इसके पिक्चर देखेंगे तो आपको सेम अपीयरेंस होगी. अब हम इसके पार्ट्स की बात करते हैं. पार्ट्स ऑफ ऑटोक्लेव में आता है पहला सिलेंडर ऑफ गम मेटल या स्टेनलेस स्टील का मेटल का बना हुआ होगा इसका सिलेंडर. सेकेंड स्क्रू लैंप होंगे, डिस्चार्ज ट्यूब होगी, आपका वॉशर होगा, सेफ्टी वॉल्व होगा और प्रेशर गेज होगी. सो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, दिस इज द आइडल पिक्चर ऑफ ऑटोक्लेव. इसमें आप देख सकते हैं कि मॉडिफाइड प्रेशर कुकर लुक दे रहा है. इसमें एक इनपुट आउटपुट भी है साइड में जो रिजेम्बल करता है प्रेशर कुकर की, सीटी की तरह रिजेम्बलेंस देता है डिजाइन में. अगर हम बात करें ऑटोक्लेव की, तो ऑटोक्लेव जो है वो टेम्परेचर पे वर्क करता है एट अ टेम्परेचर ऑफ 121 degree Celsius फॉर होल्डिंग टाइम, यानी कि 15 मिनट्स इसे चाहिए होते हैं सिर्फ, और चैम्बर प्रेशर होता है 15 pounds, यानी कि 15 and 121 degree Celsius. इसके अलावा ये तो था आइडली आप कर सकते हैं. इसके अलावा दो और मेथड्स है अगर आपको थोड़ा टाइम कम ज्यादा लग रहा है या आप इसका प्रेशर चेंज करना चाहते हैं, टेम्परेचर चेंज करना चाहते हैं, तो इसके दो और टेम्परेचर है. पहला 126 degree Celsius 10 मिनट्स के लिए आप विद अ प्रेशर ऑफ 20 pounds पर स्क्वायर मीटर के हिसाब से आप इसे यूज कर सकते हैं. और दूसरी सेटिंग अगर आप करना चाहे तो 133 degree Celsius आप ले सकते हैं, उसमें 3 minutes के लिए होगा विद द प्रेशर ऑफ 30 pounds. ये जो मेथड है ये बहुत यूजफुल है उन मटेरियल्स के लिए जो विदस्टैंड नहीं करते विद हाई टेम्परेचर ऑफ हॉट एयर ओवन, क्योंकि हॉट एयर ओवन का टेम्परेचर था 160 degree Celsius और ऑटोक्लेव का टेम्परेचर है 121 degree Celsius. तो अगर कोई भी ऐसा मटेरियल है जो हाई टेम्परेचर बेयर अप नहीं कर सकता, तो आप इजीली उसके लिए ऑटोक्लेव मेथड यूज कर सकते हैं. बेसिकली ऑटोक्लेव यूज होता है स्टरलाइज करने के लिए. ग्लव्स हो गए, गाउन्स हो गए, ड्रेसिंग्स हो गए, इंस्ट्रूमेंट्स हो गए. ग्लास की अगर हम बात करें तो हॉट एयर ओवन को माना जाता है कि वो सबसे बेटर है एज कंपेयर टू ऑटोक्लेव. अब इसकी हम बात करें तो इसमें भी हमें कुछ प्रिकॉशंस का ध्यान रखना पड़ेगा. पहला, अलाउ करें कि एयर अच्छे से एस्केप आउट हो जाए.
जिससे कि चैम्बर में प्रॉपर सर्कुलेशन होके एग्जिट हो रहा है या नहीं हो रहा है वो पता चले। सेकेंड, अगेन मटेरियल जो है वो प्रॉपरली अरेंज होना चाहिए, ज्यादा ओवरलोड नहीं होना चाहिए उसमें, ताकि फ्री सर्कुलेशन ऑफ एयर आपको मिल सके। थर्ड, थर्मोकपल इसमें प्रेजेंट होता है जो बेसिकली मेजर करता है कि जो भी टेम्परेचर आपने सेट किया है वो इस विद पोटेंशियोमीटर ये आपको रीडिंग्स बताता है कि आपका स्टरलाइज कैसा चल रहा है, टेम्परेचर किस टेम्परेचर पे कितने टाइम मिनट के लिए ये वर्क कर रहा है। इसमें भी हम स्टरलाइजेशन कंट्रोल यूज करते हैं, जियोबेसिलस स्टीरियोथर्मोफिलस के स्पोर्स हम यूज करते हैं। अगर इसके स्पोर्स डिस्ट्रॉय हो जाए तो अगेन आपकी स्टरलाइजेशन प्रॉपर हुई है, दैट मीन्स आपका ऑटोक्लेव प्रॉपरली यूज हुआ है। इस बैक्टीरिया का नाम आपको वाइवा के लिए डेफिनेटली याद करना है, क्योंकि वो एग्जामिनर आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है। इसके अलावा स्टरलाइजेशन कंट्रोल में हमारे पास ऑटोक्लेव टेप्स है जो आप यूज कर सकते हैं। अगेन ब्राउन सॉल्यूशन है, ब्राउन ट्यूब सॉल्यूशन जिसमें रेड कलर का सॉल्यूशन होता है, और अगर वो रेड कलर टर्न हो जाए ग्रीन में दैट मींस आपका प्रॉपर स्टरलाइजेशन हुआ है। तो आई थिंक दैट्स ऑल फॉर टुडे एंड आई होप यू अंडरस्टैंड द सेशन वेरी वेल। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। अगर आपको और पर्सनल गाइडेंस चाहिए तो आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, और मेल आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है। और आप चाहे तो मैं इंस्टाग्राम पे भी मेरा पेज है, आप मुझे वहां भी फॉलो कर सकते हैं विद माय नेम डॉक्टर सुरभि साहनी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करें, लाइक करें और प्रेस द बेल आइकन ऑल्सो। थैंक यू।